नमस्कार दोस्तों, आज हम अरहर के सहायता से खांसी को कैसे ठीक कर सकते हैं इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों, अरहर 4-5 ले लो और अरहर से उसका बीज निकाल लो। देखो, ये जैसा निकाला जाता है ऐसा अरहर से एक एक करके उसका बीज निकाल लो। देखो, ऐसा बीज निकल जाने के बाद काले तुलसी के पत्ते 4-5 ले लो। तुलसी का पत्ते काले वाला लेने का, उसके बाद दोनों को एक साथ खा जाने का। ऐसा अगर सुबह खाली पेट में खाते हैं तो खांसी ठीक हो जाता है। ऐसा आपको 2 दिन करना है। अगर 2 दिन करते हैं तो खांसी ठीक हो जाता है।